फ्रेंड्स, हाउ आर यू। और इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि बेस्ट सॉफ्ट फ्रूट्स जो है वो चिक्स के लिए जो कि हैच होने वाले हैं या हैच हो चुके हैं उनके लिए क्या है। तो ये आप बाउल देखें, इसमें मैं स्प्राउट्स बना रहा हूँ, ठीक है। और स्प्राउट्स जितने दिनों में गनेंगे उतने दिन में चिक्स जो है वो हैच आउट भी हो जाएंगे। तो मेरा ये जो है अप्रॉक्सीमेशन होती है मेरी, ठीक है। चीज़ें क्या क्या है मेरे पास इस बाउल के अंदर। मेरे पास है सिंपल, जिनको आप लोग कह सकते हैं छोले बोलते हैं उर्दू में। ये छोटा लोबिया है, ये बड़ा लोबिया है, ठीक है, जो रेड कलर का होता है। और इसके अलावा मूंग है, ठीक है। इसको मैंने धो लिया है पहले। उसके बाद क्या किया है मैंने, सिंपल पानी डालूंगा इसमें मैं, ठीक है। पानी इतना कि ये सिर्फ डिप हो जाए बीच में। इतना पानी काफ़ी है, ठीक है। और इसके अलावा जो है इसमें मैं एप्पल सीडर विनेगर के, जो कि मार्केट से इजीली अवेलेबल है, ये 100 रुपीज़ की बॉटल मिलती है। अमेरिकन गार्डन का जो है अच्छा ब्रांड है, आपको इजीली किसी भी अच्छे स्टोर से मिल सकता है। इसके मैंने 1 से 2 ड्रॉप्स डालने, और उसको डालने की जो ये बहुत थोड़ा सा, ये बस दैट्स इट। बल्कि 1 ड्रॉप और डाल देते हैं। और ये डालने की जो वजह है, ठीक है, और इसके बाद थोड़ा सा मैं शेक करता हूँ इसको, वो ये है कि इसके अंदर जो है बैक्टीरियल ग्रोथ को ये रोकता है, ठीक है। तो इस तरह रख के इसके ऊपर मैं कोई कपड़ा रख दूँगा, और अगले दिन जैसे ही इसके अंदर पानी मैं देखूँगा कम हो गया, तो मैं थोड़ा सा पानी इसमें और डाल दूँगा। और जिस वक्त इसमें से स्प्राउट्स जो हैं वो डेवलप होना शुरू होंगे, तो मैं उसके बाद जो है पैरेट्स को जो है ये सर्व करूँगा। मैं आपके साथ ये वीडियो जो है उसके बाद अगले दिन मैं दोबारा ये रिकॉर्ड करूँगा, और ये 2 से 3 दिन के अंदर हम इसके स्टेप्स के अंदर वीडियो रिकॉर्ड करूँगा। मैं आपको शो करूँगा किस टाइम जो है वो परफेक्ट होगा। इस टाइम के लिए इतना काफ़ी है। थैंक यू वेरी मच, और अगले दिन मिलते हैं। ओके, सो दिस इज़ डे 3, और इसमें आप देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा स्प्राउट्स जो हैं वो बनने शुरू हो गए। और मैं इसमें थोड़ा सा वाटर जो है और ऐड कर दूंगा, ठीक है। फाइनली आप देख सकते हैं कि स्प्राउट्स जो है वो रेडी हो चुके हैं, ठीक है। इसमें आप देखें ये लीफ भी नज़र आ रहा है, ये वाला लीफ, ठीक है। इस तरह ये इनफ है, इसमें बहुत न्यूट्रिशन है। अब ये मैं अपने उन पैरट्स को दूंगा जो कि इस टाइम पे जिनके चिक्स हैं, और इसको अच्छी तरह धोऊंगा पहले मैं, और उसके बाद मैं सर्व करूँगा। दिस इज़ हाउ आई एम गोना सर्व इट। अच्छी तरह धोने के बाद मिट्टी के बाउल्स में डाल के केजेस में रखूँगा थोड़ा थोड़ा, और जो बाकी है उसको मैंने फ्रिज में रख दिया ताकि वो ख़राब ना, उसको फिर दोबारा से धो के और अपने बर्ड्स को मैं दूँगा। सो थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।